नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल NYKS DYC फ्री ट्यूटोरियल्स में। दोस्तों, आपके कमेंट्स आ रहे थे NYKS बैच थर्ड का जो एग्जाम हुआ था उसमें जो LDC की पोस्ट थी लोअर डिवीजन क्लर्क की, उसमें जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं उनका ये सवाल था कि LDC का टाइपिंग टेस्ट कब तक होने वाला है या फिर इसकी टाइपिंग टेस्ट की डेट कब तक आ सकती है। तो दोस्तों, इसके रिगार्डिंग में वीडियो लेकर आ गया हूं। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि LDC का टाइपिंग टेस्ट की डेट कब तक आ जाएगी और आपका टाइपिंग टेस्ट कब तक हो जाएगा। ठीक है, आप अपनी तैयारियों में लगे रहिए, अपनी टाइपिंग स्पीड बढ़ाइए, इंग्लिश से या हिंदी से, जिस भी मीडियम से आप टाइपिंग टेस्ट देना चाहते हो अपनी टाइपिंग टेस्ट को इम्प्रूव कीजिए, ऐसा मेरी आपसे शुभकामनाएं हैं। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि टाइपिंग टेस्ट की डेट कब तक आ सकती है। लेकिन उससे पहले दोस्तों, मेरा नेक्स्ट वीडियो है जिसका थंबनेल कुछ इस प्रकार से है, मत कीजिए NYKS एग्जाम की तैयारी। जी हाँ, जो बैच 4 आ रहा है उसके रिगार्डिंग ये वीडियो है कि मत कीजिए NYKS एग्जाम की तैयारी। ये वीडियो मैंने क्यों बनाया है, आप इस वीडियो को जाके देखिए, तब जाके आपको मालूम पड़ेगा कि ये वीडियो क्यों बनाया गया है और NYKS में फ्रॉड किस प्रकार से होता है। ठीक है दोस्तों, तो अब मैं आपके सवालों पे आ जाता हूं कि NYKS एग्जाम LD का टाइपिंग टेस्ट कब तक होगा। ठीक है, क्योंकि आप इसी सवाल का इंतजार कर रहे होंगे, तो मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों, LDC का एग्जाम हुआ था सितंबर में। ठीक है, बैच थर्ड के एग्जाम लगे थे 6, 7, 8, 9 सितंबर को सारे। अगर हम NYKS के पिछले शेड्यूल को देखें, बैच फर्स्ट और बैच सेकंड के, तो इनका रिजल्ट आ जाता है एग्जाम से 1 महीने बाद। यानी बैच थर्ड का रिजल्ट आ जाना चाहिए था अक्टूबर 6 तारीख को या 7 तारीख को आ जाना चाहिए था शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट का। जो नवंबर को 7 तारीख को आया है वो 1 महीना पहले ही, यानी अक्टूबर मंथ में आ जाना चाहिए था। लेकिन बैच थर्ड में हुआ था भारी मात्रा में फ्रॉड, तो इसलिए इसके रिजल्ट को रोक दिया गया और 1 महीने बाद जब मामला कुछ शांत हो गया तब रिजल्ट निकाला गया। ठीक है, अब मैं आपको बता देता हूं, NYKS कभी भी किसी भी प्रकार का नोटिस जारी नहीं करता। जैसे अभी 7 नवंबर को रिजल्ट आया था, तो खैर हम लोग तो पहले से NYKS के हेडक्वार्टर जाके पता कराए थे कि इस सप्ताह रिजल्ट आ रहा है, तो उसके रिगार्डिंग वीडियो भी आपको मेरे चैनल पर देखने को मिल जाएगी कि मैंने 1 या 2 नवंबर को वीडियो अपलोड कर दी थी कि इस हफ्ते रिजल्ट आ रहा है। तो हम लोगों को तो हेडक्वार्टर से पता चल जाता है, लेकिन NYKS खुद अपनी वेबसाइट पर किसी भी प्रकार का नोटिस या अपडेट या कुछ भी नहीं डालता। वो डायरेक्ट एक PDF डालता है और उस PDF में लिखा होता है कि इस डेट को आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। ठीक है, तो यही बात मैं आपको समझाना चाह रहा था कि NYKS पहले से कोई भी अपडेट नहीं डालता। अगर आपको पता करना है तो आपको दिल्ली हेडक्वार्टर जाके पता करना पड़ेगा कि LDC का टाइपिंग टेस्ट कब तक होगा। लेकिन मैं आपको बता देता हूं इसके रिगार्डिंग, क्योंकि मैं पता करके आया हूं, LDC का टाइपिंग टेस्ट होगा दोस्तों जनवरी में। ठीक है, LDC का टाइपिंग टेस्ट होगा जनवरी मंथ में, तकरीबन 7 से लेकर 15 जनवरी के बीच इसका टाइपिंग टेस्ट होगा। और इसके संबंधित डेट कब तक आ जाएगी तो वो मैं आपको बता देता हूं। वो डेट आएगी 15 दिसंबर के आसपास। ठीक है, और लगभग उसके 1 महीने बाद वो टाइपिंग एक PDF डालेंगे अपनी वेबसाइट पे, उसमें लिख देंगे कि हाँ भाई इस डेट को आपका टाइपिंग टेस्ट है। लगभग 1 मंथ का टाइम मिलेगा आपको तैयारी करने के लिए। तो जितने भी लोगों का सिलेक्शन हुआ है जो तैयारी कर रहे हैं LDC की, उनको मेरा यही निवेदन है
कि आप अभी से तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए। आप ये मत सोचिए कि पहले डेट आएगी फिर हम तैयारी करेंगे। आप डेट का वेट करेंगे, वो एक महीने बाद डेट डाल देंगे, फिर आप थोड़ा डिप्रेशन में आ जाएंगे या थोड़ा आप डिप्रेस हो जाएंगे कि भाई अब एक महीने में कैसे तैयारी करूं। तो मैं आपको वही चीज बता रहा हूं, आप पहले से पहले अपनी तैयारी करके तैयार रहिए एकदम। हाई स्पीड में तैयारी कीजिए आप, जिससे आप ज्यादा से ज्यादा मार्क्स या ज्यादा से ज्यादा अच्छी अचीवमेंट आप हासिल कर सको टाइपिंग टेस्ट में। अब मैं आपको बता दूं, इस बार 5 से 6 गुने कैंडिडेट सिलेक्ट किए गए हैं हर पोस्ट के लिए, चाहे एमटीएस हो, एलडीसी हो, डीवाईसी हो या कोई सी भी हो, असिस्टेंट हो, स्टेनो। हर पोस्ट के लिए 5 से 6 गुने कैंडिडेट इन लोगों ने शॉर्ट लिस्टेड किए हैं। ठीक है, तो अभी आप अपना सिलेक्शन फाइनल मान के मत चलिए दोस्तों। जी हाँ, आप अपना सिलेक्शन फाइनल मान के मत चलिए, क्योंकि लास्ट में आपका सिलेक्शन होगा टाइपिंग टेस्ट या स्किल टेस्ट या इन्हीं सब चीजों पे बेस्ड होकर आपका जो है सिलेक्शन होगा, फाइनल सिलेक्शन। तो मेरा आपसे ये सजेशन है कि आप धुआंधार में तैयारी कीजिए, जिससे आप अपने उसमें स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट में ज्यादा से ज्यादा मार्क्स अचीव कर सकें। ठीक है दोस्तों, और मैंने आपको डेट बताई दी है कि आपकी किस डेट तक आपका टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा, और टाइपिंग टेस्ट की डेट एनवाईकेएस की ऑफिशियल वेबसाइट पर कब तक आ जाएगी। तो दोस्तों, जिस वीडियो मैंने आपसे रिकमेंड किया था ये वाला, मत कीजिए एनवाईकेएस एग्जाम की तैयारी, इसको भी एक बार आप देख लीजिए। ज्यादा लंबा वीडियो नहीं होगा, आप देख लेंगे तो जो बैच 4 की तैयारी कर रहे हैं वो तैयारी करना थोड़ा कम कर देंगे और आपको एनवाईकेएस के फ्रॉड से संबंधित सारी चीजें स्पष्ट हो जाएगी। धन्यवाद दोस्तों।